जिस सिरप पर भरोसा किया वही बन गया मौत का जरिया। कोल्ड्रिफ्ट नाम के इस सिरप को पीने के बाद कई बच्चों की तबीयत बिगड़ गई और कुछ की जान भी चली गई। जांच में सामने आया कि सिरप में जहरीले टॉक्सिक मौजूद थे। दोस्तों, दवाइयों पर लोगों का भरोसा बहुत बड़ा होता है, लेकिन जब वही जहर बन जाए तो जिम्मेदारी किसकी। पर गुड न्यूज ये है कि रंगनाथन गोविंदन को आज चेन्नई में गिरफ्तार कर लिया गया है। वो श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स के मालिक हैं, वही कंपनी जिस पर दूषित कप सिरप कोल्ड ड्रिंक बनाने का आरोप है। ये सिर्फ एक गलती नहीं, मासूमों के साथ गुनाह है और गुनाह का अंजाम तय होना चाहिए। आप क्या सोचते हैं, दोषियों को क्या सजा मिलनी चाहिए? कमेंट में जरूर बताएं।